जी अस्सलाम वालेकुम। मैं आज बात कर रहा हूँ लतीफ़ सर्विस ये निशान भी एक का डीजल पंप है RG8 मॉडल है RG8 फेडर बर्नर वाला ये इलेक्ट्रिक बर्नर वाला मसला क्या है इसमें प्लंजर डाल के इसको फिट किया फिट करके इसको जो सा मशीन पे इसकी कैलिब्रेशन करेंगे, इसको चेक करेंगे, टेस्ट करेंगे। ਅਸੀਂ ਤਾਂ 1700 ਤੇ ਓਵਰਸ਼ੂਟ ਕਰਕੇ ਜਦੋਂ ਐਕਟੀਵੇਟਰ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਾਈਦਾ ਨਾ 1700 ਦੇ ਓਵਰਸ਼ੂਟ ਕਰਾਈਦਾ और बस आठ सिलेंडर का पंप है RG8 ये इसका वेट ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿ ਮੁਖਤਿਆਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਬਾਈਪਾਸ ਕਰਤਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਜਨਾਂ ਨੂੰ चलो जैसा कि इसका वेट लग गया, वेट लग के अब इसको जो है आगे इसके हमने कप्लीन लगानी है, लगा के मशीन पे चढ़ा के इसकी कैलिब्रेशन करके फिर इसकी जो सी वीडियो अपलोड करेंगे। ठीक है जी। ये केम फ्री करने के लिए जो है ना केम शाफ्ट ये केल लगाए हैं। ठीक है जी। ये अब ये कि करके हम निकालेंगे इसको फायर पे निकाल के। ये 3 नंबर निकल आया। अब ये फायर पे आगे निकल आया 2 नंबर। ठीक है जी। 1 नंबर निकल आया ये। 8 नंबर। ठीक है जी। 7 नंबर। मज़ीद वीडियो बनाएंगे जिसमें पूरा पंप फिट होते हुए आपको दिखाएंगे। उसमें आपको A to Z सामान का बताएंगे और उसके बाद इसका फायरिंग ऑर्डर भी बताएंगे आपको। ठीक है जी। इसका फायरिंग ऑर्डर क्या है। ठीक है जी। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपको ओके जी। नेक्स्ट वीडियो के लिए इंशाल्लाह हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाएं। नई वीडियो आने के लिए आपको नोटिफिकेशन मिलेगा उसमें। तब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा।